हेलो फ्रेंड्स, आज मेरे पास एक डिवाइस आया हुआ है, नॉन ब्लूटूथ डिवाइस। ये डिवाइस में क्या है कि ये ब्लूटूथ से नहीं चलता है। ये जैक जो है ये मोबाइल में लगाकर इसे बजाया जाता है। तो इसमें ऑन ऑफ स्विच है, वॉल्यूम है और एक चार्जर जैक है। तो देखिए इसका प्रॉब्लम क्या है। मैंने ऑन तो किया लेकिन कोई रिस्पॉन्स नहीं दे रहा है। इसे मोबाइल में भी मैं लगाऊंगा तो कोई ये देखिए ये कॉर्ड खराब है। ये कॉर्ड पूरा खराब है। अब इस कॉर्ड को चेंज करना पड़ेगा। और जो है ठीक है, तो मैं इसे खोलता हूँ। इसको खोलने के लिए मैंने इतना लंबा नहीं पहुँच पाता है, इसी चलते मैंने इसे बनाया है। साइकिल का स्पोक को काट कर इसे तिरछा बना लिया हूँ ताकि मैं इसे आराम से नट को खोल सकूँ। मैं चारों नट को खोल चुका हूँ। अब मैं आपको दिखा देता हूँ। ये देखिए, इसके अंदर में एक और नट है, उसे खोलना पड़ेगा। इस कॉर्ड को बदलना पड़ेगा। मैंने एक हेडफोन का कॉर्ड काट चुका हूँ। देखिए इसमें सब लिखा हुआ है, राइट, लेफ्ट और ये ग्राउंड। तो इसमें से आपको देखना होगा, ये ग्राउंड है, ये दोनों ग्राउंड में दे दीजिएगा, ये लेफ्ट दे दीजिएगा, ये राइट दे दीजिएगा। ठीक है, तो ग्राउंड को मैंने वीडियो को बड़ा नहीं करने के लिए मैंने पहले से जोड़ रखा है। ये दोनों ग्राउंड है, ये लेफ्ट है और ये राइट है। तो इसे खोल लेते हैं हम।
देखिए मैंने जोड़ दिया है सब। अब मैं इसे ऑन करके देखता हूँ। मैंने नट उट लगा दिया है। अब देखिए ये चार्जर से भी चलेगा। ये चार्जिंग हो रहा है, मैं इसे ऑन करता हूँ। अब चार्जर मैं खोल देता हूँ, बैटरी से बज रहा है। अब ज़्यादा देर बजाना ठीक नहीं है, कॉपीराइट आ जाएगा। थैंक यू दोस्तों। ये वीडियो यदि आपको अच्छा लगे तो लाइक, शेयर और हो सके तो कमेंट कर दीजिएगा। तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करने में कोई दिक्कत नहीं हो आपको। इसके बाद मैं नया वीडियो आप लोग को दिखाते रहूँगा। तो कृपया मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और एक लाइक लगा दें। थैंक यू दोस्तों, धन्यवाद।